हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज हम अपने चैनल पे मसाला गुड़ की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि देखिए फ्रेंड्स, आजकल सर्दियों का मौसम आ गया है और तमाम तरह की बीमारियाँ हमारे आसपास घिरी पड़ी हुई हैं, जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी, ये सब। इन बीमारियों को दूर करने के लिए ये मसाला गुड़ की रेसिपी मैं लाई हूँ। इसके लिए लेंगे फ्रेंड्स नारियल की गरी, जो कि सूखे नारियल ले लीजिए, चाहे वो गीले वाले, पतले पतले टुकड़ों में काट के, और कुछ मसाले, 1 चम्मच लौंग, 1 चम्मच काली मिर्च, दालचीनी, 1 चम्मच अजवाइन और 1 चम्मच छोटी इलायची। इन सब को हम एक कढ़ाई में डाल करके अच्छी तरीके से लो फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए, करीब 1 मिनट के लिए उसको भून लेंगे और उसे निकाल लेंगे। उसके बाद 1 चम्मच देसी घी डाल करके उसमें हम 1 कटोरी काजू के दाने को लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे और उसी में 1 कटोरी बादाम की गिरी को भी डाल करके फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, उसे बाहर कटोरी में निकाल लिए हैं। उसके बाद उसी घी में नारियल की गिरी को भी हम फ्राई कर रहे हैं। फ्राई हो गया फ्रेंड्स, उसे भी बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद जो मसाले हमने रोस्ट करके रखे थे, उसे ठंडा करके मिक्सर जार में पीस लेंगे। इधर हम जो गुड़ 1 कटोरी लिए हुए थे, उसे अच्छी तरीके से चूरा कर करके कढ़ाई में डाल के, और थोड़ा सा पानी, आधी कटोरी से भी कम पानी डाल करके उसे मेल्ट करेंगे। फ्लेम हमारा लो रहेगा और देखिए गुड़ हमारा पकना शुरू हो गया है। उस स्टेज पे 2 चम्मच हल्दी का पाउडर, जो कि हल्दी इम्यूनिटी बूस्टर का काम करती है, और 1 चम्मच सौंठ का पाउडर डाल देंगे। उसे मिक्स करते हुए गुड़ में पका लेंगे। इन दोनों से हमारी हड्डियां भी मजबूत होंगी खाने से, और शरीर में गर्माहट भी बनी रहेगी। जो मसाले हमने तैयार किए थे उसे भी गुड़ में मिला देंगे। इन मसालों से और गुड़ से हमारी इम्यूनिटी बूस्ट होएगी और हमें रोग से लड़ने की क्षमता प्राप्त होगी। 2 चम्मच हरी किशमिश को भी डाल दिया है हमने फ्रेंड्स। और ये देखिए सोडा, खाने वाला सोडा 2 पिंच हमने डाल दिया है। उससे क्या होता है, ये मसाला गुड़ बहुत ही सॉफ्ट बनता है। जो हमने काजू और बादाम भून रखे थे, उसे मिक्सर जार में पल्स मोड पे पीस के उसको भी डाल दिए हैं। गुड़ अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और गुड़ को धीरे धीरे ठंडा होने देंगे। नारियल की गिरी को भी डाल करके उसमें मिक्स कर देंगे। देखिए गुड़ अब ठंडा होने लगा है, और एक प्लेट पे 1 चम्मच देसी घी को हमने ग्रीस कर दिया है। उसी प्लेट पे हम जो ठंडा हो रहा था गुड़, उसके सारे मिक्सचर को डाल करके जमा दिए हैं। इसे छोटे टुकड़ों में भी काट के रख सकते हैं, और पानी को लेके हाथ में लगा करके छोटी छोटी गोलियां तैयार कर ली हैं। ये मसाला गुड़ की गोलियां रोज 1 गोली आप गर्म दूध के साथ लें, और रोग से लड़ने की क्षमता आपके अंदर अपने आप ही बढ़ने लगेगी, और सर्दी, जुकाम, खांसी, इन सब से आप आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। ये देखिए हमारा मसाला गुड़ बन के तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। आप ज़रूर बनाइए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।